अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीयिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड्स, ये जो गाड़ी है ना, टोयोटा कोरोला 2016 मॉडल है। इस गाड़ी में एरर ये आ रहा है कि ये स्टार्ट नहीं हो रही। गाड़ी का मसला कैसे है? चलते चलते बंद हो गई, अचानक बंद हो गया। मीटर में लाइटें शाइटें ऑफ हो गई हैं। कुछ नहीं है, बस बंद। अभी सलफ ले रही है, स्टार्ट नहीं हो रही। स्टार्ट नहीं, पंखा भी चलता है। सही। रेडिएटर फ़ैन इसका चलता है। भाई ने जो भी हकीकत दी है ना रेडिएटर फ़ैन वाली, तो फ्रेंड्स आप जान गए होंगे कि इसमें क्या मसला है। अभी मैं इग्निशन ऑन कर रहा हूँ, ये इग्निशन ऑन पोजीशन पे है। गाड़ी का जो गियर है ना अभी न्यूट्रल पोजीशन पर है। गाड़ी को सलफ लगाएंगे, इंजन क्रैकिंग करेगा, लेकिन गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं होगी। ये फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, गाड़ी जो है बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं हो रही है। अभी जो है ना ही इसकी कोयलों में करंट होगा और ना ही इसके इंजेक्टर में पल्स होगा। अभी मैं इसका इग्निशन ऑन करता हूँ, इसका जो रेडिएटर फ़ैन है ना वो ऑन होगा। अभी ये जो है ना, अभी फ्रेंड्स आप देख सकते हो, इसका जो इग्निशन रेडिएटर फ़ैन है ना वो ऑन है। सबसे पहले जो इसका है ना, हम ये EFI का फ्यूज़ चेक करेंगे कि जो हमारा ECM है, ये इसका कंप्यूटर बॉक्स है, ECM है, इसमें जो है कंटिन्यूटी होके जा रही है। इसमें कंटिन्यूटी नहीं जाती, जिसकी वजह से आप स्विच ऑन करते हैं, मीटर में लाइटें नहीं आती और जो ECM है वो फ़ैन को ऑन कर देता है। और ये इसका फ्यूज़ बॉक्स है और ये फ्यूज़ बॉक्स इसका कवर है, इसके ऊपर मेंशन है। सबसे पहले जो है ना, हम इसका जो रेडिएटर फ़ैन है ना उसकी रिले हम जो है रिप्लेस करेंगे, ओपन करेंगे, ताकि फ़ैन जो है वो बंद हो जाए। ये जो है ना डियर फ्रेंड्स, इसका जो है रेडिएटर फ़ैन की रिले है। ये इसका रेडिएटर फ़ैन बंद हो गया है। अभी जो है ना इसके फ्यूज़ चेक करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये जो इसका M2 का फ्यूज़ है ना, ये आप चेक करेंगे। उसके बाद जो है इसका इग्निशन 2 का फ्यूज़, ये चेक करेंगे। उसके बाद ये EFI मेन का फ्यूज़ है, ये चेक करेंगे। अभी रात का टाइम है, शायद कि आपको कैमरे की जो रेजोल्यूशन हो ना वो कम दिख रही हो। ये फ्यूज़ चेक करते हैं, इसके 3 जो फ्यूज़ है ना ये चेक करते हैं। नहीं तो बाज़ दफ़ा गाड़ी में ट्रैकर लगा होता है ना, इस तरह का मसला कर जाती है। ट्रैकर लगा हुआ होगा या इसका फ्यूज़ जला होगा, इस तरह का ना मसला करेगी। वायरिंग में से इग्निशन वाली वायर भी ब्रेक हो सकती है। ये मेरे पास टेस्ट लाइट है। टेस्ट लाइट की एक प्रोब को मैंने नेगेटिव पे लगाया, दूसरी को मैं प्लस पे लगाऊंगा। टेस्ट लाइट चेक करेंगे। टेस्ट लाइट जो है ऑन हो रही है। अभी जो है इसके फ्यूज़ चेक करेंगे। ये हमारा बन रहा है तीसरे नंबर वाला फ्यूज़। ये फ्यूज़ ठीक है। उसके बाद जो है ये इसके हॉर्न का फ्यूज़ है, ये वाला। ये इसका जो है EFI मेन का फ्यूज़ है। उसके बाद जो है ना 1 2 3 4 ये जो फ्यूज़ है ना ये इग्निशन 2 के है। अंदर वाले जो इसके फ्यूज़ है ना वो बिल्कुल ओके हैं। बाहर वाला जो इसका फ्यूज़ है वो ओके। अंदर वाले जो फ्यूज़ है अभी वो चेक करेंगे। नहीं तो अभी जो इसकी मेन रिले है ना, उसको जैसे मैं इग्निशन का करंट दूंगा तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अभी मेरे पास जो क्या कहते हैं वायर का टुकड़ा वगैरह भी नहीं है। इसका फ्यूज़ रिप्लेस करते हैं और गाड़ी स्टार्ट करते हैं। बाहर वाले जो इसके फ्यूज़ है ना वो बिल्कुल ओके हैं। ये इसका ग्लव बॉक्स होता है। यहाँ पर जो है ग्लव बॉक्स की लोकेशन है। ग्लव बॉक्स को रिमूव किया है। ये जो है इंटीरियर फ्यूज़ बॉक्स का डायग्राम है और ये इसका कवर है। इसमें जो भी फ्यूज़ है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ। इसका ये आप फ्यूज़ देख रहे हैं, ECU इग्निशन 1 2 3, ये फ्यूज़ चेक करेंगे। और उसके बाद ये 7.5 एम्पेयर का इग्निशन का फ्यूज़, ये चेक करेंगे। और मीटर का एक फ्यूज़ है, ये भी चेक करेंगे। अभी मैं चेक करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि कौन सा इसका फ्यूज़ ब्लोन है। इस लाइन में जो फर्स्ट लाइन है ना, इसका जो 8वां फ्यूज़ है ना वो M1 के है। 1 2 3 4 5 6 7 ये 8। टेस्ट लाइट इधर ऑन हो रही है। M1 का जो फ्यूज़ है वो बिल्कुल ठीक है। अभी दूसरा चेक करते हैं। 1 2 ये जो है मीटर का है। ये शायद के ग्राउंड पे बोले मीटर वाला। उसके बाद जो है इग्निशन का चेक करते हैं। ये एक छोड़ के ये इग्निशन के है। इस पे टेस्ट लाइट जो है ना हमारी ऑन नहीं हो रही।
इसको ऑन होना चाहिए टेस्ट लाइट को। इस गाड़ी के अंदर वाले और इंजन कंपार्टमेंट वाले मैंने दोनों फ्यूज़ चेक किए हैं, वो दोनों के दोनों फ्यूज़ जो है ना अंदर बाहर वाले सारे ठीक है। और जो इसका इग्निशन स्विच है ना वो भी तमाम जो करंट होते हैं ना, 2 इग्निशन के करंट जो है वो आउटपुट निकाल रहे हैं। अभी जो है मैं आपको चेक करवा देता हूँ, ये अभी जो है आपको चेक करवा देता हूँ। अभी जो है ना मैंने इग्निशन ऑन ठहराया है, ये इग्निशन मैंने ऑन ठहराया है। पहले इग्निशन में बंद कर देता हूँ। ये इसमें प्लस 12 वोल्ट का करंट है इस वायर में, और इस वायर में भी प्लस 12 वोल्ट का करंट है, और इस वायर में जो है ना अकाउंट का करंट है। ये अभी इसमें अकाउंट का करंट आ गया होगा, ये फ्रेंड्स आप देख सकते हो। और इस वायर में अभी करंट नहीं है, इस वायर में भी अभी करंट नहीं है। जैसे इग्निशन ऑन करूँगा मैं, इस वायर में भी करंट आ गया है, ये देख सकते हो आप, इग्निशन 1 का और ये इग्निशन 2 का, या ये इग्निशन 1 का है या ये फिर इग्निशन 2 का है। ये अभी जैसे ही मैं स्विच बंद करूँगा टेस्ट लाइट ऑफ हो गई है। इस गाड़ी में जो है ना ट्रैकर लगा है, इधर से जो इग्निशन 2 का करंट है ना वो जा रहा है, लेकिन बाहर जो फ्यूज़ बक्सा है ना, फ्यूज़ बक्से में इग्निशन 2 का जो करंट है ना वो नहीं पहुंच रहा। अभी देखते हैं कि इसको ट्रैकर जो है डिवाइस जो है कहाँ पे लगी है। ये इसकी इग्निशन 2 की रिले है, इसको मैंने टेस्ट लाइट से अभी पल्स दिलाया है प्लस 12 वोल्ट का। अभी सेल्फ लगाने पे गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो जाती है। इसकी जो इग्निशन वाली वायर आ रही है ना, उस वायर में या तो इस फ्यूज़ बास के नीचे ही ट्रैकर लगा हुआ है जैसे लगा होता है, या पिछले पिलर में लगा होता है, या पीछे ग्लव बास के लगा होता है, या इसकी वायर जो है वो ब्रेक हो गया। सर्विस करा के ना इस साइड से जो वायर है वो ब्रेक हो जाती है, ये सामने आप देख रहे हो। यह इसके फ्यूज़ बाक्स से मसला है। अभी गाड़ी का जो है ना बाईपास किया, लगाओ सेल्फ, अभी जो है गाड़ी स्टार्ट होगी। अभी रिले जो है ऑन हो गई है, ये देख रहे हैं गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अभी इधर से बाईपास करते हैं, इनको रवाना करते हैं। ये मुसाफिर है, हमारे सिटी में गाड़ी आके ना इनकी बंद हो गई थी। ये जो भी है ना मैंने यू टर्न लगा के ना जंपर वायर लगाई है, ये आप दरमियान में देख सकते हैं। लगाओ भाई सलफ, भाई अभी सलफ लगा रहा है, तो ध्यान करते हैं कि ये जो आपने वायर लगाई है ना वो फाल्ट वाली वायर में लग ना जाए। फाल्ट वाली वायर में जैसे लगेगी तो गाड़ी जो है वो ऊपर से स्टार्ट ही नहीं होगी, चेक इंजन लाइट नहीं होगी। अभी गाड़ी बंद करो, अभी इसका फ़ैन देख रहे हो आप ऑफ है। अभी गाड़ी बंद भी हो रही है। लगाओ दोबारा सलफ लगाओ, एसी ऑन करो एसी। अभी इसका फ़ैन वगैरह ना चेक कर लेते हैं कि कंप्रेसर के साथ इसका फ़ैन भी ऑन होता है कि नहीं। कंप्रेसर भी ऑन हो गया और इसका जो फ़ैन है ना वो भी ऑन हो गया। तो फ्रेंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आपकी मेहरबानी होगी।